मैं नोटिस कर रहा हूं सिर्फ ये एक लाइन तुम्हें इंस्टेंट लीडर बना सकती है। सोचो, मीटिंग में सब रैंडम आइडियाज फेंक रहे हैं और तुम बस चुप बैठे हो। फिर तुम कामली कहते हो, मैं नोटिस कर रहा हूं कि टीम का फोकस बिखर रहा है, या मैं नोटिस कर रहा हूं कि क्लाइंट की बॉडी लैंग्वेज अनकंफर्टेबल है। कैम्ब्रिज सेंटर फॉर लीडरशिप कम्युनिकेशन का रिसर्च कहता है, जब कोई आई एम नोटिसिंग से बात शुरू करता है, लोग उनको नेचुरली परसेप्टिव और अथॉरिटेटिव मानते हैं। क्यों? क्योंकि लीडर वही होता है जो रूम को ऑब्जर्व करके सबकी अटेंशन वापस पॉइंट पर ले आता है। इसका बेस्ट पार्ट क्या है? तुम्हारा वॉइस शेक हो रहा है, नर्वस हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। ये फ्रेज तुम्हारी प्रेजेंस को लीडर जैसा बना देता है। अगली बार जब तुम मीटिंग या प्रेजेंटेशन या ग्रुप में हो, ये एक लाइन ट्राई करो, मैं नोटिस कर रहा हूं। बस रूम का मूड तुम्हारे हाथ में। सब्सक्राइब कर लो ऐसे ही और अथॉरिटेटिव बिल्डिंग हैक्स के लिए।